बिहारियों का दिमाग इतना खतरनाक होता है, ये तो रेलवे भी मान गया आज। जहाँ एक तरफ रेलवे प्लास्टिक से परेशान था, तो वहीं दूसरी तरफ बिहारी ने पूरा मामला ही बदल दिया। चलिए जानते हैं कि मामला क्या है। ये है नार्जो ज़ेर, मुज़फ्फरपुर बिहार से। दरअसल इन्हें प्लास्टिक से बहुत ज़्यादा नफ़रत है। ऐसा क्यों? क्योंकि दरअसल 7 साल पहले इनके भतीजे की कैंसर से मृत्यु हो गई थी और कहीं न कहीं इनको लगता था कि प्लास्टिक भी एक कैंसर का ही कारण होती है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए इन्होंने इस बात का एक सॉल्यूशन भी निकाला। जिस जिस मक्के के छिलके को किसान वेस्ट समझकर जला देते थे, इन्होंने उसी मक्के के छिलके से कुछ बनाया। इन्होंने उसी मक्के का यूज़ करके बायोडिग्रेडेबल प्लेट्स, कप्स एंड रॉ मटेरियल बनाना शुरू कर दिया, पैकेजिंग वाले। तो यही नहीं, इनके प्रोडक्ट रेलवे को इतने पसंद आए कि उन्होंने एक ही बार में इन्हें 30 लाख का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया, ताकि ट्रेन में प्लास्टिक का यूज़ कम से कम हो सके, कम से कम। देन इसीलिए कहते हैं कि अल्टरनेटिव ढूँढने जाओगे तो प्लास्टिक का खुद का भी मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।